हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू स्किल्स ऑटोमोबाइल्स यूट्यूब चैनल। आज हम जिस गाड़ी पर काम कर रहे हैं वो है स्कोडा रैपिड। और इस गाड़ी का प्रॉब्लम ये है कि कार को हमने स्टार्ट किया हुआ है और अभी हम कार में बैठे हैं तो कार में आइडलिंग के ऊपर भी खड़ी हुई कार में हल्के हल्के झटके फील हो रहे हैं। इसका मतलब है कि हमारे जो कार का इंजन है वो थोड़ा सा मिसिंग है। तो हमने इसको स्कैन किया और स्कैन करने के बाद जो रिपोर्ट सामने आई है वो भी मैं आपके साथ दिखाऊंगा। फिलहाल मैं आपको मीटर दिखाता हूँ। मीटर के ऊपर कोई भी लाइट जो है एरर लाइट शो नहीं कर रही है। यूजुअली चेक इंजन लाइट आ जाती है, बट इस केस में चेक इंजन लाइट फिलहाल नहीं आ रही है। लेकिन हाँ, अगर आप जब कार को चलाएंगे और जैसे ही आपका जो स्पीड है वो 70 क्रॉस करेगा तो फिर इसमें जो चेक इंजन लाइट है वो आ जाएगी या फिर आईपीसी की लाइट आ जाएगी। सो हमने जो इसको स्कैन किया है मैं आपको दिखाता हूँ। स्कैनिंग रिपोर्ट जो है ये दिखा रही है सिलेंडर 3 मिस फायर डिटेक्टेड, कोड है P0303। तो ये इसका प्रॉब्लम है। इस केस में इसका जो सिलेंडर नंबर 3 है वो मिस फायर कर रहा है। सो उसके लिए अभी हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले ये चेक करना पड़ेगा कि इसकी इग्निशन कॉइल सही है कि नहीं है। और स्पार्क प्लग जो है एक बार उन्हें निकाल कर क्लीन भी कर सकते हैं और चेंज करने की जरूरत पड़ी तो चेंज भी कर सकते हैं। इग्निशन कॉइल का मुझे डाउट है कि खराब होगी, बिकॉज अगर इग्निशन कॉइल खराब होती तो फ्रेंकली स्पीकिंग यहाँ पर जो है मीटर के ऊपर चेक इंजन लाइट आ जाती फटाक से। लेकिन एज ऑफ नाउ ऐसी कोई लाइट आ नहीं रही है। लेकिन कार में अभी हम बैठे हैं और हमें वो मिसिंग है वो फील हो रहा है। और वैसे स्कैनिंग में भी दिखाई रहा है कि P0303 कोड है। सो चलिए इसका एक बार स्पार्क प्लग जो है वो क्लीन कर देखते हैं और उसके बाद चेक करते हैं कि सिलेंडर 3 मिस फायर डिटेक्टेड अभी भी दिखा रहा है कि नहीं। सो फ्रेंड्स, ये इसके इग्निशन कॉइल्स हैं 1 2 3 4। ठीक है, तो अभी इसका जो प्रॉब्लम दिखा रहा था हमें 1 2 3 4 में से 3 नंबर का जो है हमें प्रॉब्लम दिखा रहा था। ठीक है, तो अभी हम लोग क्या करने वाले हैं कि ये इग्निशन कॉइल्स यहाँ क्या है, स्क्रू ड्राइवर लगाओ और आप इसको आराम से ऊपर की तरफ उठा के खींच सकते हो और फिर सॉकेट अलग करके फिर अपना स्पार्क प्लग निकाल के चेंज कर सकते हो। तो अभी हम वही करने वाले हैं। इंजन काफ़ी गर्म है तो हम इसको 2 मिनट बाद करेंगे, थोड़ी देर में इंजन ठंडा होने के बाद। सो उसके बाद फिर हम स्पार्क प्लग चेंज कर देंगे और चेक करेंगे कि वापस से वो प्रॉब्लम आ रही है या नहीं आ रही है। सो इसके स्पार्क प्लग्स हम लोगों ने चेंज कर दिए हैं। तो उसके बाद अभी फिक्स कर दिया इसको अच्छे से। एंड मेक श्योर कि कभी भी आप ये इग्निशन कॉइल लगाते हैं तो इसको एक बार प्रेशर से दबा दें। किसी चीज़ से ठोकना मत इसको, वरना ख़राब होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होंगे। सो गाड़ी में जाते हैं, स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि वो प्रॉब्लम अभी भी आ रहा है कि नहीं आ रहा है। सो फ्रेंड्स, इसको स्कैन कर लिया है और उसके अंदर नो फॉल्ट कोड आ रहा है। और एक बार हमने डेटा को जो था डिलीट किया था तो उसके बाद वो फॉल्ट दोबारा से आ नहीं रहा। गाड़ी को स्टार्ट करके भी देखा हम लोगों ने। हम गाड़ी को दोबारा स्टार्ट करते हैं और बिकॉज जो चीज़ हमने पहले महसूस की थी कि गाड़ी बीच बीच में झटके ले रही है, वो आइडलिंग पे प्रॉब्लम आ रहा था। और फिलहाल आइडलिंग पर अभी हमने गाड़ी को स्टार्ट करके रखा हुआ है। एक्सीलेटर पे देकर देखते हैं। अभी हमारा जो आरपीएम है वो भी स्टैंडर्ड आरपीएम है और वो जो प्रॉब्लम थी वो अभी फील भी नहीं हो रही है फ्रैंकली स्पीकिंग। अभी अंदर एकदम स्मूथ है। अदरवाइज पहले क्या हो रहा था, हर थोड़ी थोड़ी देर में झटके लग रहे थे ऐसे ऐसे। तो वो जो सिचुएशन थी वो रिजॉल्व हो गई है। एंड एक बार हमें एक और चीज़ कर लेनी चाहिए। हम एसी ऑन करेंगे कि एसी ऑन करने पे क्योंकि लोड पड़ता है इंजन पे, तो ऐसा ना हो कि लोड पड़ने के बाद फिर ये मिसिंग करना शुरू करे। सो हम लोगों ने एसी ऑन कर दिया है और अभी भी एकदम स्मूथ है इंजन, बिल्कुल दिक्कत नहीं आ रही है, मिसिंग नहीं कर रही है गाड़ी बिल्कुल भी। सो हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है। सो फ्यूचर में कभी अगर आप ऐसी प्रॉब्लम फेस करें तो, क्योंकि इग्निशन कॉइल अगर ख़राब होगी तो चेक इंजन लाइट सामने से आ जाएगी, लेकिन स्पार्क प्लग का प्रॉब्लम होता है तो शायद चेक इंजन लाइट नहीं आएगी। सो ये एक ट्रिकी पार्ट है। सो इसे हमेशा याद रखिए, ईजी हो जाएगा, क्योंकि अदरवाइज प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व करना बहुत टफ हो जाएगा और उस चक्कर में आप बेफिजुल में इग्निशन कॉइल खरीद के लेके आके डाल देंगे और बाद में पता चलेगा कि सिर्फ स्पार्क प्लग का प्रॉब्लम था। स्पार्क प्लग
कंपैरेटिवली इग्निशन कॉइल काफ़ी सस्ते आते हैं, तो सबसे पहले स्पार्क प्लग ही चेंज कीजिए। एंड स्पार्क प्लग एक ऐसी चीज़ है जिसे आप यूजुअली कोशिश कीजिए कि साल में अगर एक बार सर्विस करा रहे हैं तो हर साल एक बार स्पार्क प्लग चेंज करा दें। एक, वो ज़्यादा महंगे नहीं आते, दूसरा अच्छा रहता है क्योंकि इतना चलते हैं उनमें कार्बन आ जाता है, और इस वजह से स्पार्क प्लग चेंज कर देंगे तो हमारी कार के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा और फ्यूचर में बड़ी प्रॉब्लम्स नहीं देंगे, क्योंकि स्पार्क प्लग शॉर्ट हो जाते हैं तो फिर इग्निशन कॉइल भी ख़राब हो जाती है उस चक्कर में। हमारे केस में इग्निशन कॉइल ख़राब नहीं थी क्योंकि हमारा जो स्पार्क प्लग था वो शॉर्ट नहीं हुआ था, लेकिन स्पार्क प्लग के बीच में जो गैप आता है वो थोड़ा सा ज़्यादा हो चुका था और उस पर कार्बन भी बहुत था। तो ऑप्शन था कि हम उसे क्लीन करके वापस लगा दें, बट मैंने ऑप्शन चूज़ किया कि हम उसे चेंज कर दें। वो इसलिए क्योंकि फिर फ्यूचर में वापस से वो प्रॉब्लम नहीं आएगा। अगर चीज़ बहुत महंगी होती तो डेफिनेटली मैं कोशिश करता कि कस्टमर का पैसा बच जाए, लेकिन इस केस में इतना ज़्यादा पैसा नहीं है स्पार्क प्लग के लिए, तो ये चेंज कर लेना बेहतर है। आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा, और अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए। कोई भी क्वेरी है तो कमेंट कीजिए, एंड अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद।